हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, ये है मेरा मिट्ठू, जो कि मैंने अब यहाँ पर कर दिया है। पहले मैं इसे अपने पास ही रखता था, जो कि मेरा टैम है। देखो कैसे आ रहा है मेरे पास। मिट्ठू आ जा, आ। तो दोस्तों ये देखो कैसे आ गया, इसका मन नहीं लग रहा है। तो मेरी वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। ये देखो कैसे शिकायत कर रहा है मेरी, देखो।